कुकुर, खांसी और निमोनिया। होम्योपैथी का लक्षण आधारित दृष्टिकोण डॉक्टर अनवर जमील सिद्दीक के क्लासरूम लेक्चर पर आधारित। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम होम्योपैथी के एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत को समझेंगे। होम्योपैथी में हम कभी भी केवल बीमारी के नाम के आधार पर इलाज नहीं करते। हमेशा रोगी के लक्षण, चिन्ह और संपूर्ण अवस्था को देखकर दवा का चयन किया जाता है। आज का विषय है कुकुर खांसी और निमोनिया। कुकुर खांसी, वुपिंग कॉफ। कुकुर खांसी अधिकतर शिशुओं और छोटे बच्चों में पाई जाती है। इसके मुख्य लक्षण हैं: सांस लेते समय आवाज आना, छाती में कफ की घरघराहट, छाती में बहुत अधिक बलगम भर जाना, खांसी के बाद बच्चा थक जाता है। एंटामोनियम टार्टारिकम। कुकुर खांसी की एक प्रमुख दवा एंटीमोनियम टार्टारिकम है। इसके लक्षण इस प्रकार हैं: बच्चा बहुत अधिक नींद में रहता है, सुस्ती और कमजोरी रहती है, स्वभाव चिड़चिड़ा होता है, हल्का सा छूना या देखना भी सहन नहीं करता, छाती में बलगम की तेज आवाज होती है लेकिन कफ बाहर नहीं निकल पाता। ये दवा तब याद रखें जब कफ बहुत है लेकिन निकल नहीं रहा। अमोनियकम गमी। यदि बच्चा बहुत अधिक चिड़चिड़ा नहीं है लेकिन छाती में बलगम की आवाज साफ सुनाई दे रही है तो ऐसे मामलों में अमोनियकम गमी उपयोगी होती है। इस दवा से अक्सर 3 से 4 दिनों में अच्छा आराम मिल जाता है। अमोनियम कॉस्टिकम। अब अगली दवा है अमोनियम कॉस्टिकम। इसके लक्षण हैं: कुकुर खांसी के साथ आवाज बैठ जाना, आवाज भारी हो जाना, गले में खराश रहना। जब कुकुर खांसी के साथ आवाज में बैठापन हो तो इस दवा को याद रखें। एंटाइमोनियम आयोडेटम और एंटाइमोनियम सल्फुराटम। कुछ मरीजों में हर सर्दी के मौसम में बार बार कुकुर खांसी होती है। ऐसे मामलों में लक्षण होते हैं: छाती में कफ अटक जाना, लगातार घरघराहट, पुराना और बार बार होने वाला रोग। इन मामलों में एंटीमोनियम आयोडेटम और विशेष रूप से एंटीमोनियम सल्फुराटम की आवश्यकता होती है। निमोनिया। अब हम निमोनिया की बात करते हैं। निमोनिया में छाती में तेज घरघराहट होती है, तेज बुखार रहता है और सांस लेने में बहुत कठिनाई होती है। वेराट्रम विरिड। निमोनिया के मामलों में एक महत्वपूर्ण दवा है वेराट्रम विरिड। इसके लक्षण हैं: लगातार तेज बुखार, छाती में भारीपन, तेज घरघराहट, रोग की तीव्र अवस्था। ये दवा तीव्र निमोनिया में बहुत अच्छा कार्य करती है। हेलिबोरस नाइजर और निमोनिया। मटीरिया मेडिका में हेलिबोरस नाइजर के अंतर्गत सीधे निमोनिया का नाम नहीं मिलता, लेकिन गलत तरीके से इलाज किया गया या देर से इलाज हुआ निमोनिया वर्णित है। इसके मुख्य लक्षण हैं: बार बार गहरी सांस लेने की आवश्यकता, मरीज को लगता है कि पूरी सांस नहीं आ रही, सांस की गति अनियमित होती है, छाती में जकड़न और कसाव, मरीज हाफ कर सांस लेने की कोशिश करता है। कुछ मामलों में छाती की झिल्ली में पानी भर जाता है जिसे हाइड्रोथोरैक्स कहते हैं। इस अवस्था में भी हेलिबोरस नाइजर उपयोगी सिद्ध होती है। होम्योपैथी का मूल सिद्धांत। प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान रखें, होम्योपैथी में बीमारी का नाम सबसे महत्वपूर्ण नहीं है, लक्षण सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। हम इलाज व्यक्ति का करते हैं, बैक्टीरिया या जीवाणु का नहीं। यदि सही दवा सही समय पर सही लक्षणों के आधार पर दी जाए तो गंभीर से गंभीर निमोनिया भी ठीक किया जा सकता है। कृपया अपनी आवाज में विस्तृत ऑडियो रिकॉर्ड करें। अपने मानसिक, शारीरिक एवं भावनात्मक लक्षणों का स्पष्ट वर्णन करें। आपकी पसंद और नापसंद भोजन, वातावरण, आदतें बताएं। भोजन से संबंधित इच्छाएं व अरुचि, खट्टा, मीठा, मसालेदार आदि बताएं। प्यास की मात्रा तथा ठंडा या सामान्य पानी की पसंद बताएं। मौसम या ऋतु से लक्षणों का बढ़ना या कम होना बताएं।
अपने स्वभाव, व्यवहार एवं प्रतिक्रिया देने के तरीके का वर्णन करें। अपने व्यक्तित्व के विशेष गुण या प्रवृत्तियां बताएं। मल और मूत्र की आवृत्ति, रंग एवं स्वरूप का विवरण दें। रोग की पूरी पुरानी कहानी एवं अब तक का इलाज बताएं। अपने डर, चिंता एवं सपनों का विस्तार से वर्णन करें। नींद की स्थिति, पीठ के बल, पेट के बल करवट लेकर बताएं। हर छोटी बड़ी बात पूरी ईमानदारी से साझा करें। कृपया अपनी बीमारी के मानसिक, भावनात्मक और शारीरिक लक्षणों का विस्तृत विवरण एक ऑडियो रिकॉर्डिंग में भेजें। इसके साथ ही कृपया भुगतान पेमेंट का स्क्रीनशॉट भी संलग्न करें। हम आपसे व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करेंगे और यदि कोई अतिरिक्त जानकारी आवश्यक होगी तो वो लेंगे। इसके बाद आपको होम्योपैथिक दवा का नाम और उसे लेने की विधि व्हाट्सएप पर भेजी जाएगी। ये कंसल्टेशन 1 महीने के लिए मान्य होगी। हमें उम्मीद है कि नए अक्यूट रोगों में आपको दोबारा परामर्श की आवश्यकता नहीं होगी। हालांकि पुराने क्रॉनिक रोगों में आगे भी कई बार परामर्श की आवश्यकता पड़ सकती है।